Student, let us continue with our chapter. In this lecture, we'll see the appointment of secretary, its legal provisions and functions and duties of secretary. As per the new Company Act 2013, the company secretary is key managerial personnel. जो कंपनी एक्ट 2013 में जो नया आया उसके हिसाब से कंपनी सेक्रेटरी जो है वो की मैनेजरियल पर्सनल है. एट द टाइम ऑफ अपॉइंटमेंट ऑफ कंपनी सेक्रेटरी प्रोविजंस ऑफ कंपनी लॉ शुड बी फॉलो. कंपनी लॉ के जो प्रोविजंस रखे हैं कंपनी सेक्रेटरी को अपॉइंटमेंट के टाइम पे वो लीगल प्रोविजंस को ध्यान में रखना है. Now, which are the legal provisions regarding appointment of the company secretary? For the company which has subscribed capital of rupees 5 crore or more, appointment of secretary is mandatory. 5 crore or 5 crore से ज़्यादा company का subscribed capital है, तो company को secretary appoint करना compulsory है. Only living person can be appointed as a secretary. Naturally, living person ही secretary में appoint किया जाता है. The partnership firm or any institute corporate units cannot be appointed. जो partnership firm है या कोई institute corporate units है वो appoint नहीं करता. The person who is going to be appointed must have certificate from Institute of Company Secretaries of India. जो भी person को appointment किया जाता है as a company secretary उसके पास Institute of Company Secretaries of India से certificate होना ज़रूरी है. As a company secretary, minor person or an insolvent or an insane person cannot be appointed. Company secretary में minor person, कोई insolvent person या insane person appoint नहीं किया जा सकता. To appoint a company secretary, resolution of the board should be passed in the board of directors meeting. जो भी board of directors की meeting में ये कंपनी सेक्रेटरी को अपॉइंटमेंट का रिजोल्यूशन बोर्ड में पास होना है और उसके लिए उन दिस रिजोल्यूशन टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट का टर्म्स एंड कंडीशंस होना है. रेम्यूनरेशन उसकी क्या सैलरी होगी एंड मेंबरशिप नंबर आर एसेंशियल और उसका मेंबरशिप नंबर भी ज़रूरी है. ये तीनों का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में अपॉइंट करने के टाइम पे रिजोल्यूशन पास होने के टाइम पे ये होना ज़रूरी है. विलिंगनेस सर्टिफिकेट इज़ टू बी टेकन फ्रॉम द सेक्रेटरी टू बी अपॉइंटेड एज KMP. KMP में से एक सर्टिफिकेट अपॉइंट सेक्रेटरी का लेना ज़रूरी है. विलिंगनेस मतलब उसकी इच्छा है. विद द रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज फ्रॉम फॉर्म MGT form 14 along with resolution of board of directors and consent letter to work as KMP should be registered. ये MGT form 14 resolution के साथ directors and consent letter to work as KMP में वो काम करने के लिए तैयार है उसका consent letter register होना ज़रूरी है. Form MR1 and willingness letter to work as KMP and resolution of board of director should be registered within 60 days. और ये 60 दिन के अंदर board of director should register and जो form है MR1 and willingness letter to work as KMP ये ज़रूरी है. Now, what are the functions and duties of company secretary? The company secretary is important person in private limited company, public limited company as well as in multinational company. The functions and responsibility depend upon type of business, terms and condition of appointment, work assigned by directors. The functions and responsibility which are to be performed are mentioned in agreement. Jo agreement mein functions and responsibility mention kiya hai, kya perform karna hai us hisab se. या डायरेक्टर ने जो कुछ भी वर्क असाइन किया हो उसकी अपॉइंटमेंट में क्या टर्म्स एंड कंडीशंस दिया है और बिजनेस का टाइप्स क्या है ये सारी चीज़ के ऊपर कंपनी सेक्रेटरी का फंक्शंस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी डिपेंडेबल है. नाउ फंक्शंस ऑफ सेक्रेटरी.
फॉलोइंग फंक्शंस आर टू बी कैरिड आउट बाय सेक्रेटरी, क्या क्या फंक्शंस उसको करना है। द सेक्रेटरी हैज टू रिपोर्ट टू द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स एज पर रूल्स अंडर द प्रोविजंस ऑफ लॉ एंड अदर रूल्स एप्लीकेबल टू द कंपनी, जो कंपनी में रूल्स एप्लीकेबल है और जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने प्रोविजन ऑफ लॉ के हिसाब से है वो सारा चीज़ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को सेक्रेटरी को रिपोर्ट करना है। द सेक्रेटरी हैज़ टू एंश्योर दैट द कंपनी इज़ मेंटेनिंग सेक्रेटरियल स्टैंडर्ड, सेक्रेटरी का ये भी फंक्शन है कि कंपनी जो मेंटेन कर रही है सेक्रेटरियल स्टैंडर्ड वो एंश्योर करना है। टू परफॉर्म द ड्यूटीज़ विच आर प्रिस्क्राइब्ड इन लॉ, जो भी लॉ में प्रिस्क्राइब्ड किया है उस हिसाब से उसको ड्यूटीज़ परफॉर्म करना है। नाउ विच आर द ड्यूटीज़ ऑफ सेक्रेटरी, फॉलोइंग ड्यूटीज़ आर टू बी परफॉर्म बाई सेक्रेटरी, टू गाइड द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनी फॉर द ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को गाइड करना उसकी ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में, टू अरेंज बोर्ड मीटिंग एनुअल जनरल मीटिंग एंड टू प्रिपेयर देयर मिनट्स, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग अरेंज करना, एनुअल जनरल मीटिंग अरेंज करना और उसका मिनट्स प्रिपेयर करना, टू ऑब्टेन परमिशन फ्रॉम द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जनरल मीटिंग गवर्नमेंट एंड अदर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी एज पर कंपनी एक्ट रिक्वायरमेंट, कंपनी एक्ट की रिक्वायरमेंट के मुताबिक जहाँ से भी उसको परमिशन लेना है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से, जनरल मीटिंग गवर्नमेंट एंड अदर कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज से ऑब्टेन करना है, टू रिप्रेजेंट विथ वेरियस अथॉरिटीज एंड परफॉर्म अदर ड्यूटीज एज पर कंपनीज एक्ट, कंपनीज एक्ट के मुताबिक जो भी उसका अथॉरिटीज एंड परफॉर्म अदर ड्यूटीज दिया है वो रिप्रेजेंट करना है, टू हेल्प बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स टू रन बिजनेस ऑफ कंपनी, कंपनी का बिजनेस रन हो इसके लिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को हेल्प करना है, टू परफॉर्म अदर ड्यूटीज एज प्रिस्क्राइब्ड इन कंपनीज एक्ट, कंपनीज एक्ट में प्रिस्क्राइब किया हुआ है जो भी अदर ड्यूटीज उसको भी परफॉर्म करना है, एंड टू परफॉर्म ड्यूटीज एज एंड व्हेन अलॉटेड बाय द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने जो भी एज एंड व्हेन उसकी ड्यूटीज अलॉट किया है उसको भी परफॉर्म करना है। नाउ अथॉरिटी लिमिटेशंस एंड लाइबिलिटीज ऑफ द कंपनी, नाउ सेक्रेटरी का अथॉरिटी ऑफ द सेक्रेटरी, द कंपनी एक्ट डजंट प्रोवाइड स्पेसिफिकली फॉर द अथॉरिटी ऑफ ए सेक्रेटरी, देर इज़ अ प्रोविजन फॉर अथॉरिटी इन द आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, कंपनीज एक्ट में ऐसा कोई स्पेसिफिकली सेक्रेटरी का अथॉरिटी नहीं किया है, लेकिन जो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन है उसमें अथॉरिटी के बारे में प्रोविजन है। इफ इट इज़ नॉट डिफाइंड इन द आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, अगर आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में उसकी अथॉरिटी का डिफाइन नहीं किया है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पास ए रेजोल्यूशन रिगार्डिंग अथॉरिटी ऑफ द सेक्रेटरी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर एक रेजोल्यूशन पास करते हैं उसकी अथॉरिटी के बारे में, द अथॉरिटी ऑफ सेक्रेटरी कैन बी डिस्क्राइब्ड एज बिलो, टू रजिस्टर द नेसेसरी डॉक्यूमेंट विद द रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज टू ऑब्टेन सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, जब भी इनकॉर्पोरेट होता है कंपनीज का तो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज में सर्टिफिकेट और नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स को रजिस्टर करना उसका अथॉरिटी है, द सेक्रेटरी इज द हेड ऑफ ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन, जो सेक्रेटरी है ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन का हेड है, ही हैज़ द अथॉरिटी टू लुक आफ्टर एंड कंट्रोल द वेरियस डिपार्टमेंट ऑफ द कंपनी, कंपनी के जो भी वेरियस डिपार्टमेंट है उसको देखना और उसको कंट्रोल करना ये उसकी अथॉरिटी है, द कंपनी सेक्रेटरी इज ऑथोराइज टू साइन द लेटर्स रिलेटेड टू अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स, कॉल्स ऑन शेयर्स, फॉरफीचर ऑफ शेयर्स, शेयर ट्रांसफर एट्सेट्रा ऑन बिहाफ ऑफ द कंपनी, कंपनी के बिहाफ में ये कंपनी सेक्रेटरी को ऑथोराइज है कि ये सारी चीज़ लेटर्स रिलेटेड में साइन कर सकता है, द सेक्रेटरी अंडरटेक्स कॉरेस्पॉन्डेंस विद डिफरेंट पार्टीज ऑन बिहाफ ऑफ द कंपनी, कंपनी के बिहाफ में डिफरेंट पार्टीज के साथ कॉरेस्पॉन्डेंस करता है सेक्रेटरी, द सेक्रेटरी इज ऑथोराइज टू वर्क एज एजेंट ऑफ द कंपनी,
द कंपनी इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द एक्ट डन बाई सेक्रेटरी एज पर द पावर असाइन बाई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने जो पावर सेक्रेटरी को असाइन किया है तो कंपनी इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द एक्ट डन बाई सेक्रेटरी. अगर सेक्रेटरी ने उस हिसाब से एक्ट किया तो कंपनी इज रिस्पॉन्सिबल. द सेक्रेटरी इज ऑथोराइज टू एग्जीक्यूट द वर्क एज पर द डायरेक्शन ऑफ बोर्ड. बोर्ड की डायरेक्शन के हिसाब से उसको जो वर्क दिया है ही हैज़ टू एग्जीक्यूट, वो उसका ऑथोराइज है. सो वी हैव सीन द सेक्रेटरी का ऑथॉरिटी क्या है, उसका फंक्शंस क्या है, ड्यूटीज क्या है. नाउ वी विल सी द लिमिटेशंस ऑफ द सेक्रेटरी इन आवर नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू.